टायर की इंडस्ट्री क्यों नहीं लगाते हम पाकिस्तान में? देखिए, पहले ये होता था कि 100 घर में एक गाड़ी होती थी, ठीक है ना। अब हर घर में 4-4 गाड़ियाँ हैं। तो मेरे ख्याल में अब इम्पोर्ट हमें नहीं करना चाहिए। टायर की इंडस्ट्री पे हमें सीरियस सोचना चाहिए कि टायर की इंडस्ट्री पाकिस्तान में लगे और उसकी क्वालिटी अच्छी हो, क्योंकि इससे हम फॉरेन एक्सचेंज अपना बचा सकते हैं, जो डॉलर्स हमारे बाहर जा रहे हैं। ये इस बजट के अंदर कुछ अमाउंट इसमें लगाना चाहिए था, लोकेट करना चाहिए था, इन्वेस्टर को इंसेंटिव देने चाहिए थे, लोन देने चाहिए थे कुछ ऐसे कि टायर की इंडस्ट्री पाकिस्तान में लगे, ताकि टायर हम पाकिस्तान में एक क्वालिटी का प्रोड्यूस करें, हम इम्पोर्ट ना करें। हमने हमारी जो फैसिलिटी है इस तरह से, जैसे हम चाय की पत्ती, जिसमें पहले भी डिस्कस कर रहा था, चाय की पत्ती हम इम्पोर्ट करते हैं। 1950 में हमने एक इंस्टीट्यूट बनाया रिसर्च का, जो जिसका काम था चाय की पत्ती यहाँ पाकिस्तान में पैदा हो। अब वो रिसर्च इंस्टीट्यूट 1950 से और 2018 68-69 ईयर्स हो गए। उसने अभी तक कोई खातिर था, कोई रिपोर्ट नहीं दी, लेकिन वहाँ पे सैलरीज दी जा रही हैं स्टाफ को 69 ईयर्स से। वो इतना ज़्यादा पैसा हमारा वहाँ खर्च हो रहा है, इदारा कोई रिजल्ट नहीं दे रहा। पत्ती चाय की लग सकती है, लेकिन इसका प्रोसेस बड़ा है, 4-5 साल में इसके रिजल्ट आते हैं। तो गवर्नमेंट समझती है कि हमारी गवर्नमेंट 5 साल की है, 6-7 साल में रिजल्ट आएंगे, तो ऐसा काम क्यों करें। वो गवर्नमेंट चाहती वो काम करे, करंट गवर्नमेंट जो उसको उसी की गवर्नमेंट के 5 साल के अंदर अंदर वो चीज़ रियलाइज़ हो जाए, बेनिफिट आ जाए, ताकि वो अगले साल वोट 5 साल के बाद वो वोट जीत सके। तो हमारी कोशिश होती है वोट बैंक अपना मजबूत किया जाए, लोगों को खुश करके वोट लिए जाए। ये नहीं सोचते कि इकॉनमी में आप डाल दें, चाहे उसके 7 साल बाद रिजल्ट आए, 8 साल बाद रिजल्ट आए, लेकिन पाकिस्तान को बेनिफिट होगा। हमारा फोकस ये नहीं है, हमारा फोकस डिफरेंट है। जब जिसे मैं और एक बता रहा था कि 13 करोड़ रुपए PIA रोजाना लॉस दे रही है, 11 करोड़ रेलवे लॉस दे रही है। तो कितने के आप मिला लें इन दोनों को जमा करके, 13 और 11 24 करोड़, और 5 करोड़ रुपए स्टील मिल रोजाना लॉस दे रही है। 29 करोड़ रुपए, 30 करोड़ रुपए आपके रोजाना सिर्फ इन 3 इदारों पर खर्च हो रहे हैं। वाइट एलिफेंट है, इनको सेल कर दें, आपको पैसा आ जाए। अगर सेल भी ना करें, स्टॉप कर दें, तो इनके 30 करोड़ रुपए आप डेली बचाएंगे। अंदाजा करें, इनको पाल रखा है आपने, स्टाफ तनख्वाहें ले रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, और रिजल्ट भी नहीं है कुछ भी। तो ये गवर्नमेंट को इस बजट के अंदर मैं बहुत उम्मीद कर रहे थे कि इस गवर्नमेंट को प्रपोजल दिए थे, गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर लेके आएगी, लेकिन वो चीज़ें नज़र नहीं आई। तो इसको हम अगले पार्ट में आपको बताएंगे कि और क्या चीज़ें हम बेहतर कर सकते हैं जो